अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स आज मैं आपके साथ फ़्राई चिकन की रेसिपी शेयर कर रही हूँ चले हम बनाना स्टार्ट करते हैं फ्राई चिकन बनाने के लिए चिकन की कैंडी ली है मैंने छः अदर इसे मैंने फैट समेत लिया है ये देखें इसकी चर्बी नहीं उतारी है सारी चर्बी इसकी लगी हुई है अब हम इसको कट लगा लेंगे कट आपने गहरे लगाने हैं ये देखें इस तरीके से मैं आपको दिखा देती हूँ ये देखें कितने गहरे कट लगे हुए हैं इसे पीछे भी हम एक कट लगा देंगे इस तरह से लगा दिएगा सारी कैंडियों को इसी तरीके से कट लगा दिएगा ये मैंने सारे कट लगा लिए हैं अब एक चम्मच ले लिया है मैंने सोया सॉस का वो हम इसके अंदर डाल दूँगी एक चम्मच लिया है मैंने सफेद सिरके का वो मैंने इसमें डाल दिया है एक चम्मच चिली सॉस का मैंने इसमें डाल दिया है वन फोर टी स्पून लिया है मैंने अदरक का पाउडर वन फोर टी स्पून लिया है मैंने लहसुन का पाउडर वन फोर टी स्पून लिया है मैंने इलायची का पाउडर जवैत्री पाउडर के लिए है मैंने पाँच चुटकी वो मैंने इसमें डाल दी हैं जायफल पाउडर की भी मैंने पाँच चुटकी ली हैं वो मैंने इसमें डाल दी हैं हाफ़ टी स्पून मैंने इसमें नमक का ऐड कर दिया है नमक आप अपने टेस्ट के मुताबिक कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं वन टी स्पून मैंने इसमें डाला है सुरख लाल मिर्च पाउडर सारी चीज़ें डालने के बाद हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे रेसिपी अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी किया करें और साथ जो बेल आइकन का बटन होता है उसे लाजमी दबा दिया करें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले अब हम इसको कवर करके रख देंगे तीन से चार घंटे के लिए चार घंटे गुजर गए हैं अब वन फोर्थ कप ले लिया है मैंने चावलों का आटा वन फोर्थ कप ही लिया है मैंने फ्लोर और वन फोर्थ कप ही लिया है मैंने मैदा तीनों चीज़ों को हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे अब जो चिकन हमने मसाला लगा के रखा था वो हम ले लेंगे सबसे पहले हम इसके ऊपर ड्राई कोट चढ़ा देंगे ड्राई कोट इसके ऊपर अच्छे तरीके से चढ़ा दिएगा ये देखें अब एक अंडा ले लिया है मैंने एक कोट हम अंडे का चढ़ा देंगे इसके ऊपर अंडे का कोट चढ़ाने के बाद आपने दोबारा से इसके ऊपर ड्राई कोट चढ़ा लेना है सबको इसी तरह से कोट चढ़ा लीएगा कढ़ाई में मैंने तेल पहले ही गर्म करने रख दिया था आपने इसको मीडियम फ्लेम पर फ्राई करना है सारा चिकन हम इसके अंदर डाल देंगे हम इसको दोनों साइड से अच्छे तरीके से गोल्डन ब्राउन कर लेंगे ये देखें दोनों साइड से ये गोल्डन ब्राउन हो गया है अब हम इसको निकाल लेंगे कितना बेहतरीन कलर आया है इसका तेल अच्छे तरीके से इसका निकाल लीजिएगा ये सारे मैंने निकाल लिए हैं फ्राई चिकन बनकर बिल्कुल तैयार हैं आप इसे चटनी और रायते के साथ सर्व करें ये बहुत ही मज़ेदार लगेगा इस रेसिपी को घर पर ट्राई करिएगा ये रेसिपी बहुत ही मज़ेदार बनकर तैयार होगी रेसिपी अच्छी लगी है तो लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा